ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ। ਹਾਂਜੀ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਮੈਥ ਓਲੰਪੀਅਡ ਦਾ ਨੈਕਸਟ ਪਾਰਟ 6 ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਇੱਥੋਂ ਅਸੀਂ 11th ਕੁਐਸਚਨ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਾਂਗੇ। 11th ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਚਿੱਤਰ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਕੇ ਪਤਾ ਕਰੋ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਕਥਨ ਗਲਤ ਹੈ। ਬੱਚੋ, ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਸ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕੁਐਸਚਨ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਕਿਹੜਾ ਕਥਨ ਗਲਤ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰ ਅਸੀਂ ਉਲਟ ਸਮਝ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿਹੜਾ ਕਥਨ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਕਿਹੜਾ ਕਥਨ ਗਲਤ ਹੈ। ਕਈ ਵਾਰ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿਹੜਾ ਕਥਨ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਫਸਟ ਹੈ ਐਂਗਲ 1 ਅਤੇ 4 ਸਨਮੁੱਖ ਕੋਣ ਹਨ। ਸਨਮੁੱਖ ਕੋਣ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਵਰਟੀਕਲ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਐਂਗਲ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕਾਂਟਾ ਵੱਜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ। ਠੀਕ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਐਂਗਲ 1 ਅਤੇ 4 ਸਨਮੁੱਖ ਕੋਣ ਹਨ। ਐਂਗਲ 1 ਅਤੇ 5 ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਰੇਖੀ ਜੋੜਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਨ। ਇਹ ਰੇਖੀ ਜੋੜਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਐਂਗਲ 1 ਅਤੇ 5। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਰੇਖੀ ਜੋੜਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਸਹੀ ਹੈ। ਐਂਗਲ 1 ਅਤੇ 2 ਲਾਗਵੇਂ ਕੋਣ ਹਨ। ਐਂਗਲ 1 ਅਤੇ 2 ਲਾਗਵੇਂ ਹਨ, ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਲਾਗਵੇਂ ਹਨ। ਇਟ ਮੀਨਸ ਨੈਕਸਟ ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ, ਜੋ ਸਾਡਾ ਆਂਸਰ ਵੀ ਹੈ, ਇਹ ਕਥਨ ਗਲਤ ਹੈ। 2 ਅਤੇ 5 ਵਰਟੀਕਲ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਐਂਗਲ ਹਨ। ਇਹ 2 ਅਤੇ 5 ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਤੇ ਹੈ ਬਟ ਵਰਟੀਕਲੀ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਰੇਖਾ ਅੱਗੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ। ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ 2 ਦਾ ਵਰਟੀਕਲ ਆਪੋਜ਼ਿਟ ਆਹ ਵਾਲਾ ਐਂਗਲ ਹੈ, ਨਾ ਕਿ ਪੂਰਾ ਐਂਗਲ 5। ਐਂਗਲ 5 ਇੱਥੋਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ, ਇਸ ਲਈ ਸਾਡੀ ਡੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆਂਸਰ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ 12th ਕੁਐਸਚਨ, ਪਹਿਲੀਆਂ 5 ਅਭਾਰ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਦਾ ਮੱਧ ਮਾਨ ਕੀ ਹੋਵੇਗਾ। ਅਭਾਰ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਉਹ ਹੁੰਦੀਆਂ ਹਨ ਜੋ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਹਾੜੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਜਿਵੇਂ 2, 3, 5, 7 ਅਤੇ ਨੈਕਸਟ ਹੈ 11। ਅਤੇ ਇਹ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੰਖਿਆਵਾਂ ਹੋ ਗਈਆਂ? 5, ਅਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ 5 ਨਾਲ ਹੀ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸਦਾ ਆਂਸਰ ਕਿੰਨਾ ਆਏਗਾ? 28/5। ਅਤੇ 28/5 ਨੂੰ ਦਸ਼ਮਲਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਦਲਣ 'ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਉਹ ਜੋ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਂਸਰ ਹੈ। ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਂਸਰ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹਾਂ, 5.6। ਹੇਠ ਲਿਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜਾ ਸਮੀਕਰਨ x-2y=4 ਦਾ ਇੱਕ ਹੱਲ ਹੈ? ਹੱਲ ਉਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਇਹ ਲੈਫਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਬਰਾਬਰ ਰਾਈਟ ਹੈਂਡ ਸਾਈਡ ਹੋਵੇ, ਮਤਲਬ x-2y ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਅਤੇ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਭਰ ਕੇ ਆਂਸਰ ਸਾਨੂੰ 4 ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ 0 ਅਤੇ 2। ਹਾਂਜੀ, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ 0 ਭਰੋ, ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ 2, ਇਹਦਾ ਆਂਸਰ ਆਇਆ -4, ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, ਨੈਕਸਟ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ 2 ਅਤੇ 0। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਭਰਨੀ ਹੈ 2 ਅਤੇ ਵਾਈ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਭਰਨੀ ਹੈ 0। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਂਸਰ ਸਾਡਾ ਕੀ ਆ ਜਾਏਗਾ? 2-0=2। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਵੀ ਆਪਸ਼ਨ ਇਸਦਾ ਹੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਨੈਕਸਟ ਹੈ 1-1, ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ 1 ਅਤੇ ਵਾਈ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ 1 ਭਰ ਦਿੱਤਾ, ਇਸਦਾ ਆਂਸਰ ਕੀ ਆਵੇਗਾ? -1। ਇਸਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਵੀ 4 ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਇਹ ਵੀ ਇਸਦਾ ਸਲਿਊਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਨੈਕਸਟ ਭਰਾਂਗੇ ਐਕਸ ਦੀ ਵੈਲਿਊ 4-y ਦੀ ਵੈਲਿਊ 0, ਜਿਸਦਾ ਆਂਸਰ 4-0=4। ਇਸਦਾ ਮਤਲਬ ਸਾਡਾ ਆਂਸਰ ਹੈ ਆਪਸ਼ਨ ਡੀ, 4-0=4। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਇਸਦਾ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ ਡੀ, ਇਸਦਾ ਆਂਸਰ ਹੈ ਡੀ। ਅਗਲਾ ਕੁਸ਼ਚਨ, ਹਾਊ ਮੈਨੀ ਟ੍ਰੈਂਗਲਸ ਆਰ ਦੇਅਰ ਇਨ ਦਾ ਫਿਗਰ? ਹਾਂਜੀ ਬੱਚੋ, ਇਸ ਵਿੱਚ ਮੋਸਟਲੀ ਬੱਚੇ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹਨ? ਤ੍ਰਿਭੁਜਾਂ ਨੂੰ ਗਿਣਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, n×m×n+1/2। ਇਸ ਨੂੰ ਜ਼ਰਾ ਤੁਸੀਂ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਨੋਟ ਕਰ ਲਓ, ਹਾਂਜੀ ਬੱਚੋ ਕਰ ਲਿਆ। ਅੱਗੇ ਲਿਖੋ, n ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਹੋਰੀਜ਼ੋਂਟਲ, n ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਵਰਟੀਕਲ ਸੈਕਸ਼ਨ। ਵਰਟੀਕਲ ਸੈਕਸ਼ਨ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੇ ਪਾਰਟਸ ਵਿੱਚ ਡਿਵਾਈਡ ਹੋਇਆ ਹੈ, 1, 2, 3, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ n ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਇੱਥੇ ਆ ਜਾਏਗੀ 3। ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਬੱਚੋ ਨੋਟ ਕਰ ਲਿਓ। ਅੱਗੇ ਹੈ m, m ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਹੋਰੀਜ਼ੋਂਟਲ ਸੈਕਸ਼ਨ। ਲੇਟਵੇਂ ਭਾਗ, ਹੁਣ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰੀਜ਼ੋਂਟਲ ਕਿੰਨੇ ਸੈਕਸ਼ਨ ਹਨ? 1, 2, 3, 4। ਇਸਦਾ ਮਤਲਬ m ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆ ਗਈ 4। ਹੁਣ ਆ ਜਾਓ ਆਪਣੇ ਫਾਰਮੂਲੇ 'ਤੇ। ਸਾਡਾ ਫਾਰਮੂਲਾ ਹੈ n×m×n+1/2। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ n ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਕਿੰਨੀ ਆ ਗਈ? 3, m ਦੀ ਆ ਗਈ
चार ते इत्थे भी की आ गई तीन प्लस एक बटा दो, की आ गई 3 × 4 × 4/2, कट हो जाएगा एक आए 4 × 4 = 12, 12 × 2 = 24। ठीक है बच्चों, इस डायग्राम च गिणन की जरूरत नहीं है, सीधा इस फॉर्मूले नाल आंसर आ जाएगा। असं अपनी नैक्सट वीडियो में यह भी डिस्कस करूँगे कि जेकर कोई स्क्वेयर होवे तो उहदे विच किन्ने स्क्वेयर बन सकते हैं। ठीक है बच्चों, जो 14 क्वेश्चन है इस दे विच हमेशा ही इदा का एक क्वेश्चन आएगा जिहदे विच तुहानूं नंबर ऑफ ट्राइएंगल्स या नंबर ऑफ रैक्टेंगल्स स्क्वेयर इदा फाइंड करने आ जाएंगे। ये एक जो असीं नैक्सट वीडियो इस टॉपिक पर बनाऊंगे कि अलग अलग शेप्स के जे स्क्वेयर होवे स्क्वेयर के स्क्वेयर किस तरह काउंट करने हैं, रैक्टेंगल है तो उस रैक्टेंगल किस तरह काउंट करने हैं, ये अपन नैक्सट वीडियो डिटेल दसा क्योंकि इदा का एक क्वेश्चन इस टाइप का जरूर आएगा। नैक्सट है फाइंड द अननोन नंबर इन थर्ड फिगर। हुण देखो इन इस दे विच 9 नू 4 नाल मल्टीप्लाई, सॉरी 9 नू 3 नाल मल्टीप्लाई करो, 9 तीए 27, ठीक है जी, तो उहदे विचों हुण 4 माइनस कर दो किन्ना आंसर आ गया 23, जो कि आ सेंटर दे विच दित्ता होया है। इसे तरह 8 नू 5 नाल कीता तो उहदे विचों 6 माइनस कर दो, ये आंसर आ जाएगा। इसे तरह इधर आ जाओ 6 नू 5 नाल मल्टीप्लाई करो, 30 आ गया, उस 3 माइनस कर दो तो आंसर आ जाएगा। नैक्सट क्वेश्चन है जेकर ए बी पैरल है डी ई दे, बी ए सी एंगल दिता हुआ है तो सी डी ई एंगल भी दिता हुआ, तुसी मूल पता करना है इस ट्राइंगल का, इस एंगल का डी सी ई। हुण देखो जी ये डी सी ई दे विच सानू केड़े केड़े एंगल पता हैं, एक एंगल डी ही पता है, होर किहड़ा जे सानू ई एंगल पता लग जाए तो आप एंगल सम प्रॉपर्टी के नाल एंगल सी की वैल्यू फाइंड कर सकते। तुसी हुण सोचना है कि यह एंगल ई किस दे बराबर है। हाँ जी शाबाश, ये एंगल ई 35 के बराबर है। असं इतने लिखना है एंगल ई 35 के बराबर क्यों है, अल्टरनेट पेयर होने करके। हुण ट्राइंगल डी सी ई दे विच एंगल डी जो कि है 53 डिग्री, एंगल ई जो कि है 35, ते एंगल सी डी सी ई बराबर है 180 दे। इतों इन्हों तुसी सॉल्व करके अपना आंसर काढ़ सकते हो, और इसका आंसर है ऑप्शन ऑप्शन 16, हाँ जी ऑप्शन 92 डिग्री। ठीक है जी, ऑप्शन सी। अगे है जेकर त्रिभुज ए बी सी अते क्यू पी आर कॉन्ग्रेंट होन तो केड़ी स्टेटमेंट ट्रू है, ए पी दे बराबर है, नहीं ए उपर एंगल है ए पी, बी क्यू बी आर दे बराबर है, नहीं ए भी नहीं, सी आर दे बराबर है, हाँ जी सी जो है सी भी इस साइड एंगल बनया है आर भी, इसलिए इसका ऑप्शन है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन दी बच्चों डायग्राम नहीं दिती हुई, ये मैं तुहानू दोबारा दस दूंगी नैक्सट वीडियो दे विच असीं इहनू डिस्कस करांगे। तो नैक्सट क्वेश्चन देखो 19, एक 30 किलोमीटर लंबी पौड़ी, पौड़ी इस तरह की होंगी है, इहदी लंबाई है 13 मीटर, तो इसनों कंध नाल लगाउण ते जमीन तो 12 मीटर, 13 मीटर लोंग रैडर रिच इज़ अ विंडो 12 मीटर अबव द ग्राउंड, अबव द ग्राउंड मीन्स दिस वन इज द अबव द ग्राउंड, फाइंड द डिस्टेंस ऑफ द फुट ऑफ द लैडर फ्रॉम बेस ऑफ द वॉल, मतलब बेस ऑफ द वॉल जी असी बी ए सी ये मान लीए असी की फाइंड करना बी सी। हूँ सानू पता है कि पाइथागोरस थ्योरम होंगी है, हाँ जी पाइथागोरस थ्योरम होंगी है, हाइपोटेन्यूज का स्केयर इक्वल टू बेस का स्केयर प्लस परपेंडिकुलर का स्केयर, तो इस हाइपोटेन्यूज की वैल्यू है 13 का स्केयर, बेस सानू नहीं पता तो परपेंडिकल है 12 का स्केयर, तो इसको सॉल्व करके कि आ जाएगा पी स्केयर इक्वल टू 169 - 144। मैं उम्मीद करती हाँ कि इन्ना तुम्हें पता होएगा, तो इन्हों
माइनस करके किन्ना आ गया 25। तो बी नू असी किस तरह फाइंड करना है, अंडर रूट 25 एंड ऑफ आंसर इज ऑप्शन ए। अंकों की दी लड़ी में खाली स्थान भरो, इस 7 3 -1 -5। हाँ जी हूँ देखो जी, 7 दे 4 माइनस किए आंसर आ गया 3, 3 दे 4 माइनस किए आंसर आ गया -1, -1 दे 4 माइनस किए आंसर आ गया -5। तो नैक्सट है -5 दे फिर -4 करांगे तो -9, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है 21st क्वेश्चन, इन द गिवन फिगर व्हाट डज द एंड सर्कल डाटा रिप्रेजेंट्स। ये जो सर्कल किया हुआ इसको की रिप्रेजेंट करता है, मध्यिका जिसनों मीडियन कहते हैं। 22nd, बाय ऑब्जर्विंग पैटर्न फिलिंग द ब्लैंक्स। हाँ जी ये है सी क्लिप, क्लिप तो अगे डी आया, डी एन एल पी। हूँ देखो सी एल आई पी तो डी किस तरह बनया, सी सी तो बाद डी एक छड़िया एक अल्फाबैट, नैक्सट सॉरी इस तो सी तो नैक्सट डी, कोई अल्फाबैट नहीं छड़िया। हूँ एल, एल तो एल, हाँ जी ये किन्ने अल्फाबैट छड़े, 1 इतने छड़िया, 0 इतने छड़िया, इतने 0 अल्फाबैट, इतने 1 अल्फाबैट। नेक्स्ट है आई, आई आई तो बाद, हाँ जी बच्चों ध्यान ना देखना आई, हूँ ए बी सी बोलो आई जे के, ये दो नहीं लिखे, किन्ने अल्फाबैट छड़े 2। नेक्स्ट है पी ते टी, हाँ जी पी क्यू आर एस, किन्ने अल्फाबैट छड़ दिते 3। इट मीनस हूँ इस तरह ये होएगा जी ओ ए टी, जी तो बाद की आता है, हाँ जी बोलो देखो ए बी सी डी ई एफ जी, जी तो बाद आ गया एच, तो इस तो बाद एक अल्फाबैट छड़ के इतने लिखने, इतने 2 अल्फाबैट छड़ने, इतने 3 अल्फाबैट छड़ के तुहाडा आंसर आ जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है बच्चे, ये तुसी अपने अल्फाबैट छड़ के देख लेने। नैक्सट है 27/75 का दशमलव विस्तार किहो जिहा होएगा, एक डेसीमल एक्सपेंशन किस तरह की होगी। हुण असीं इसका डिनोमीनेटर देखोंगे, डिनोमीनेटर दे फैक्टर बनाऊंगे, ये किन्ने बन गए 3 × 5 × 5। किसी भी फ्रैक्शन का रैशनल नंबर का डिनोमीनेटर अगर 2 की पावर n 5 की पावर m की फॉर्म में नहीं होंगे तो वह की होएगा नॉन टर्मीनेटिंग। हूँ इस दे विच आ गया 3, ये 3 नहीं होना चाहिए सी, जे कल 5 × 5 होंगे तो भी ये टर्मीनेटिंग होना सी, इसलिए इसका आंसर है ऑप्शन नॉन टर्मीनेटिंग रैकरिंग, रैकरिंग होंगे रिपीट होना बार बार। हाँ जी नैक्सट, 2 गोलियां दे आयतन का अनुपात 8:27 है, रेशो ऑफ वॉल्यूम ऑफ 2 स्फीयर्स। हूँ देखो मान लो कि फर्स्ट स्फीयर का रेडियस कैपिटल आर है, सैकेंड का स्मॉल आर है, पाई नाल पाई कैंसल हो जाएगा 4/3 × 4/3, और ये किस दे इक्वल है 8/27, ध्यान नाल नोट कर लो। आर क्यूब ओवर स्मॉल आर क्यूब के दे इक्वल आ गया 8/27। इसनू असी प्रॉपर्टी लगा दें, ये आर और स्मॉल आर का कॉमन पावर हो गई। हूँ देखो 8 नू असी लिख सकते हैं 2, तो 27 नू लिख सकते 3, 3 नू 3 बार गुणा करन ते 27 आ जाएगा, 2 नू 3 बार गुणा करन ते 8 आ जाएगा। इट मीनस आर ओवर स्मॉल आर की वैल्यू आ गई 2/3। हूँ असी करना इसे सत्ता का खेत्रफल, इसी सत्ता का खेत्रफल होंगे है 4πr² 4πr² देखो 4π × 4π कैंसल, ये आ गया r/r/2। r/r की वैल्यू है 2/3, इसका स्क्वायर ये आंसर आ गया 4/9 मीन्स 4:9।
ऑप्शन बी इज द आंसर। नेक्स्ट 25th, 1 ओवर अंडर रूट 5 प्लस अंडर रूट 2। 1 ओवर अंडर रूट 5 प्लस अंडर रूट 2 ਨੂੰ ਅਸੀਂ अंडर रूट 5 माइनस अंडर रूट 2 अंडर रूट 5 माइनस अंडर रूट 2 ਨਾਲ ਰੈਸ਼ਨਲਾਈਜ਼ ਕਰਾਂਗੇ और इसका आंसर आ जाएगा, सॉरी, अंडर अंडर रूट 5 माइनस अंडर रूट 2। तो थले फॉर्मूला बन जाएगा अंडर रूट 5, फॉर्मूला बन जाएगा अंडर रूट ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर। ये आंसर आ जाएगा अंडर रूट 5 माइनस अंडर रूट 2, 5 माइनस 2 एंड द आंसर इज दिस। एंड यही कितनी ऑप्शन है, सी। ठीक है बच्चों, इस 25 क्वेश्चन दे तुसी चंगी तरह तैयारी कर लेनी है। तो जो कोई क्वेश्चन नहीं समझ आया तो सानू कमेंट बॉक्स में दस देना है। तो नैक्सट वीडियो दे विच असी नंबर ऑफ ट्राइंगल स्केयर या होर कुछ चैक किस तरह फाइंड करने हैं उसके बारे डिस्कस करूँगी। ठीक है, ऑल द बेस्ट एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। साड़ी नैक्सट वीडियो और होर भी कोई एजुकेशन के नाल संबंधित वीडियो लई साडे चैनल नूं सबसक्राइब कर दो ताकि तुहानूं टाइमली नोटिफिकेशन मिल सके।